ये लड़की मोबाइल चलाती हुई आ रही थी। तभी ये मोबाइल में एक वीडियो देखती है जिसमें टूटे मोबाइल पर कोलगेट लगा दे तो मोबाइल ठीक हो जाता है, जिसे देखकर ये भी अपने मोबाइल को फोड़ने वाली होती है, लेकिन रुक जाती है क्योंकि इसकी नजर सामने मजे से फोन चला रहे अपने पति पर पड़ जाती है। तो ये दौड़कर इसके पास आती है और उसके हाथ से 2 लाख का मोबाइल छीनकर फोड़ देती है, जिससे इसके पति को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। ये इसे मारने वाला होता है। तभी ये इसे जेब से मोबाइल निकालकर उस वीडियो को दिखा देती है। फिर क्या ये दोनों भी ऐसा करने लगते हैं? ये टूटे हुए फोन पर कोलगेट लगा देते हैं। अब ये मोबाइल ठीक होगा या नहीं, ये देखने से पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आपके पास कौन सा फोन है जरूर बताना। जब इसने स्क्रीन से कोलगेट साफ किया तो फोन टूटा हुआ निकला।